मेरे नबी ने फरमाया अरबउन इज़ा कानत फ़ीका, 4 काम कर लो, सिर्फ 4 काम कर लो, दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी। पहली चीज़ सिद्क़ हदीस, हमेशा सच बोलो, झूठ ना बोलो, मजाकन भी झूठ ना बोलो, सच बोलो। दूसरी चीज़ हिफ्ज़ अमानतिन, किसी को धोखा ना दो, किसी के साथ 2 नंबरी ना करो। तीसरी चीज़ हुस्न खलीक़तन, अपने अखलाक अच्छे करो।